अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है जी आप सब खैरियत से होंगे। ये जी विंडो एसी है। इसकी फ़ैन मोटर ऑन हो रही है लेकिन इसका कंप्रेसर ऑन नहीं हो रहा। ये देखें, ये एम्पेयर मीटर है। ये इसको ऑन किया, ये देखें इसका फ़ैन ऑन हो चुका है। ये 0.9 एम्पेयर ले रहा है। ये जी तकरीबन 47 एम्पेयर ले रहा है। इसको बंद करेंगे और इसका कैपेसिटर चेंज करेंगे और आपको भी दिखाते हैं। सबसे पहले आपने इसका कनेक्शन बोर्ड खोलना है, नाभे उतार के, और जो इसके 3 पेज लगे हुए होते हैं कनेक्शन पे थ्रेड की, वो खोलना। और इसका जो स्विंग वाला मोजा है वो निकाल लेना है। ठीक है, पहले ऊपर से निकालना है फिर नीचे से। लो, ये है जी इसका कनेक्शन बोर्ड। तो आपने सारे को बाहर निकाल लेना। इसके अंदर इसका कैपेसिटर को चेंज करना है और इंशाल्लाह इसका जो है कंप्रेसर ऑन हो जाएगा। ये है जी इसका कनेक्शन बोर्ड और ये कैपेसिटर इसका लगा हुआ है। मुझे लग रहा है जैसे पूरा भी हुआ है। इसको ओपन करना है। बस। ये जी इसका कैपेसिटर लगा हुआ है। ये विंडो एसी है, पता नहीं कौन सी कंपनी का, चाइना का है। ये इसका जो कैपेसिटर लगा हुआ है वो 40 UF का। ठीक है, ये हमारे पास नया तो नहीं है लेकिन पुराना है कैपेसिटर। ये भी 40 का ही है। इसको लगा के चेक करते हैं। ये 3 थिम्बल वाला है जो नया है, और पुराना 2 थिम्बल वाला है। ये इसकी स्टार्टिंग की है। ये जो एक लगी हुई है इसकी स्टार्टिंग की है। ये जो 2 लगी हैं नीले वाली, ये रनिंग की तार है। ये 2 जो हैं ये इसकी कामन पे लगेंगी। कामन पे। ये जी इसका कैपेसिटर हमने चेंज कर दिया। अब हम इसको ऑन करेंगे। ऑन करके देखते हैं ये ऑन होता है इसका कंप्रेसर के नहीं। इसकी वायर लगा दी है। ये एम्पेयर मीटर है। चालू करो। लो जी, देखें अभी आप, इसका कंप्रेसर ऑन हो चुका है। फैन भी रनिंग कर रहा है। फैन तो इसका पहले ही रन में था लेकिन इसका कंप्रेसर ऑन नहीं हो रहा था। इसका कैपेसिटर चेंज करने से इसका कंप्रेसर ऑन हो चुका है। ये देखें, अभी पहले ये तकरीबन 46 ले रहा था एम्पेयर, अभी 6 एम्पेयर ले रहा है। 6.78 तकरीबन। ओके फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।